बहुत उड़ रहे हैं ये हुंडई वरना वाले इंडिया में। अब आ गई छुट्टी करने के लिए भाई MG5। ये गाड़ी की लुक देख ली ना भाई, बावले हो जाएंगे। होंडा सिटी वरना वाले जो काली वरना लेकर लो लगवा के अपने मन में क्या बनते हैं ना, इस गाड़ी की लुक के आगे कुछ नहीं है भाई साहब। MG वाली पास काटेंगे उनकी हुंडई और होंडा सिटी की बहुत ज्यादा होली। देखना लाइट है कोई और भाई, उस कनेक्टिंग से वो लाइट लगा दी, उससे क्या हो रहा है, कुछ हो रहा है क्या? इंटीरियर देखना भाई है यार, कोई मतलब चीज ही लग रही है भाई। और नीचे देखो, ये होते हैं रियल सेडान, क्या उसको लेके आ जाते हैं यार। सनरूफ वनरूफ सब कुछ इतना जबरदस्त सिस्टम दे रखा है, मानेगा भाई साहब, वरना फेल है, कुछ नहीं है इसके आगे। रियल बीच तो यही है।